الحمد لله رب العالمين اللهم لا اله الا انت سبحانك رب العالمين لك الحمد ولك الملك لا شريك لك والصلاه والسلام على حبيبك محمد وخليلك ابراهيم عليهما الصلاه والسلام قال الله تعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پچھلے کچھ دن سے ابو الانبیاء خلیل اللہ امام الناس سچے نبی ابو الزعفان معمار کعبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے سلسلے میں مختلف عنوان آپ لوگ سماعت فرما رہے ہیں. آج کے اس ٹاپک پر میں بہت زیادہ تفصیلی سیرت کے اندر نہ جاتے ہوئے دعوتی پرسپیکٹیو کے اندر جو ضروری نکات ہیں اور ہندوستانی سماج میں جس کو آج کے نوجوانوں کو عمل کرنے کی ضرورت ہے ان چیزوں کی میں نشاندہی کرتے ہوئے انشاءاللہ اپنی بات آپ کے سامنے پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کی آخری آیت میں جس کی میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے یہ اعزاز اور اعجاز ہم کو عطا کیا اور فرمایا کہ ہوا جو تباکم تم کو اللہ تعالیٰ نے سلیکٹ کیا تاکہ تم ایک عظیم سٹرگل اور عظیم جہاد کے اندر حصہ لو. اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے دو بڑی اہم باتیں بیان کی ہیں جو ہمارے منصب اور ہمارے مرتبے سے متعلق رکھتی. اللہ تعالیٰ نے پہلے فرمایا کہ ملت ابیکم ابراہیم, تم اپنے باپ ابراہیم کی ملت سے. ملت کے معنی کیا ہوتے ہیں وہ اگر ہم سمجھ جائیں تو پھر آگے کی گفتگو بھی آسان ہو جائے گی. ملت کے معنی کسی گروہ کے ہیں جس کے اندر کسی مخصوص طریقے کو لوگ اختیار کرتے ہیں اور وہ طریقہ کسی شخصیت کی طرف منسوب ہوتا ہے, اس کو ملت کہتے ہیں. اللہ فرماتا ہے ملت ابیکم ابراہیم, تم اپنے باپ ابراہیم کی ملت سے ہو. یعنی ملت ابراہیمی کے معنی یہ ہے کہ یہ ایک گروہ ہے جو کسی جو تمام اختلافات سے پرے, کسی قومی اختلاف, لسانی اختلاف, مقامی یا وقتی جو باؤنڈریز ہیں اس سے آگے نکل کر یہ وہ ملت ہے, یہ وہ گروپ ہے جو یہ سارے باؤنڈریز سے باہر آتی ہے اور ایک آئیڈیل کو ایکسیپٹ کرتی ہے. اور وہ آئیڈیل, وہ طریقہ زندگی ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ زندگی ہے اور وہ طریقہ وہ راستہ ابراہیم علیہ السلام کی طرف منسوب ہوتا ہے. اسی لیے فرمایا کہ تم ابراہیم علیہ السلام کے ملت سے ہو. یہ چیز بہت زیادہ سمجھنے کی اس لیے بھی امپورٹنٹ کیونکہ ہم یہ ایام کے اندر ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کو پورا کرتے ہیں, اور جب ہم ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو پورا کرتے ہیں تو یہ بات بھی سمجھنا ضروری ہے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام سے ہماری رشتہ داری کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہاری رشتہ داری تمہارے باپ ابراہیم سے یہ ہے کہ تم اس کی ملت پر چلنے والے, وہ جو راستہ اختیار کیے تھے اسی راستے پر چلنے والے ہو. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ملت ابیکم ابراہیم, قائم ہو جاؤ اپنے باپ ابراہیم کے راستے پر. اور ہم کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری بھی زندگی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا ریفلیکشن ہو جائے. ابراہیم علیہ السلام کی ملت کا حصہ ہونا ہمارے سلیم الفطرت ہونے کے اور ہمارے صاحب عقل ہونے کی نشانی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرماتا ہے کہ وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِيهَ نَفْسَهُ, اور کون ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے اعراض کرے اس سے پلٹ جائے, اور وہ شخص وہی ہو سکتا ہے جو حماقت اور جہالت میں مبتلا ہو. اگر حماقت اور جہالت کے اندر لوگ مبتلا ہو جائیں تو ابراہیم علیہ السلام کے راستے سے وہ ہٹ جاتے ہیں. اگر ہم ابراہیم علیہ السلام کے راستے پر چلتے ہیں تو یہ ہمارے سلیم الفطرت اور صاحب عقل ہونے کی نشانی ہے. یہ جو منصب اللہ تعالیٰ نے عطا کیا, یہ جو رشتہ داری اللہ تعالیٰ نے بتائی, اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے اور ایک لقب دیا اور ایک مرتبہ عطا کیا اور فرمایا کہ ہوا سماکم المسلمین, اور تمہارا نام اللہ نے مسلمان رکھا ہے, مسلم رکھا ہے. من قبل وفی حاضر, اس سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے ملت ابراہیم پر چلنے والوں کا نام مسلم رکھا, اور اس کتاب کے اندر بھی وفی حاضر قرآن مجید کی شریعت آنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے. ملت ابراہیمی کا حصہ ہونے کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ آدمی مسلمان ہوگا. مگر یہ دو جو چیزیں ہیں, ایک
मर्तबा अता किया गया, एक मनसब दिया गया और एक लखब दिया गया, ये सिर्फ नेम से के नहीं है, ये सिर्फ दीवार पे सर्टिफिकेट लगाने के लिए नहीं है, बल्कि इसका एक नतीजा ये होता है, इसका एक प्री रिक्विजिट ये होता है कि कुछ जिम्मेदारियां आयद होंगी। जब हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत का हिस्सा हों और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत पर चलते हुए जब अल्लाह ने हमारा नाम मुस्लिम रखा है तो हम पर जो जिम्मेदारी आयद होती है अल्लाह ताला उसको आगे बयान करता है कि लियकून अर-रसूल शहीदन अलैकुम, ताकि रसूल तुम पर गवाह हो, वह तकून शुहदा अलन्नास, और तुम इंसानों पर गवाह। ये वो अजीम जिम्मेदारी है कि शहादत अलन्नास, लोगों पर इस्लाम की शहादत देना, लोगों तक अल्लाह के पैगाम को आम करना, ये वो जिम्मेदारी है जिसकी वजह से हमको हमारे बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत का हिस्सा बनाया गया। ये वो जिम्मेदारी है जिसकी वजह से हमारा नाम मुस्लिम रखा गया, और अगर हम ये काम नहीं करते हैं तो फिर हम ये नाम व नसब के मुस्तहक नहीं होंगे। हमको चाहिए कि इस जिम्मेदारी का एहसास पैदा करें कि हम जिस जगह पर, जिस वक्त में और जिस नाम और नसब के साथ पैदा किए गए हैं, उसका वाहिद मकसद ये है कि हम अल्लाह के बंदों के सामने अल्लाह के दीन को वाज़ह कर दें, उसकी शहादत दे दें, उसको इस तरह एक्सप्लेन कर दें कि लोग उसको इख्तियार करें, उसको एक्सेप्ट कर लें और लोग भी इस रास्ते पर चलना शुरू कर दें। ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जब हम सुन्नत पूरी करने के लिए जानवर खरीदते हैं, कुर्बानी करते हैं, और जब हालात ठीक हो जाएंगे तो हर कोई अपनी इस्तेआत के मुताबिक खर्च करेगा और फिर हज के लिए जाएगा, ये तमाम सुन्नतें जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके हम उसको इख्तियार करते हैं, उससे और ज़्यादा अहमियत वाली जिम्मेदारी, वो जिम्मेदारी जो सिर्फ साल में एक मरतबा हज की और कुर्बानी की शक्ल में नहीं बल्कि रोज़ाना के आमाल, रोज़ाना के अवकात के अंदर जिस पर हमको अमल करना है, वो ये जिम्मेदारी है कि हम इस्लाम की दावत का काम करें, लोगों तक इस्लाम फैलाने, लोगों को इस्लाम समझाने और अल्लाह के रास्ते पर, हिदायत के रास्ते पर लाने की कोशिश करें। ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। इसको समझना और इख्तियार करना हिंदुस्तान के समाज के अंदर ख़ास तौर से आज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती जद्दोजहद, दावत के काम में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो स्ट्रेटजीज थी, मैं उसको तीन हेड्स के अंदर आपके सामने डिस्कस करूँगा। सबसे पहली चीज़, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दावती किरदार, आपका, आपकी पर्सनैलिटी कैसे इस काम के लिए डेवलप हुई। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती तैयारी, प्रिपरेशन दावती काम के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कैसे की, और आखिर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती हिकमत अमली, वो कोर पॉइंट्स जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इख्तियार किए थे हिंदुस्तानी समाज को पेश नज़र रखते हुए, मैं इंशाल्लाह आपके सामने पेश करूँगा। सबसे पहली चीज़, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दावती किरदार। दावत का काम कोई खाली औकात के अंदर पार्ट टाइम वोकेशनल वर्क नहीं होता है। दावती काम पोस्ट रिटायरमेंट प्लान के अंदर नहीं आता है। दावती काम तो ज़िंदगी चाहती है, ये पूरी ज़िंदगी आपसे, पूरी ज़िंदगी का मुतालबा करती है। आपके हर लाइफ चॉइस के अंदर, आपके हर कैरियर चॉइस के अंदर, आपके हर प्रोफेशनल चॉइस के अंदर दावती किरदार की झलक होना, दावती जिम्मेदारी का प्रायोरिटी में रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जब ये प्रायोरिटी में आता है तो इंसान की जो पर्सनालिटी होती है, इंसान को जो कैरेक्टर होता है, जो किरदार होता है, वो उसी जिम्मेदारी के मुताबिक बनते जाता है। और ये किरदार अगर होगा तो दावत के काम का हक अदा होगा, वरना ये दावत का काम नहीं बल्कि सिर्फ लिप सर्विस होगी। हम चाहते हैं और अल्लाह हमसे मुतालबा करता है कि हम दावती काम करें दाइयाना किरदार के साथ, हमारे अंदर वो दाइयाना औसाफ पैदा हो, वो किरदार पैदा हो, ताकि हमारी दावत के अंदर भी वो शीरीनी पैदा हो, हमारी दावत के अंदर भी वो अट्रैक्शन पैदा हो जो अम्बिया की दावत के अंदर मौजूद था, और उसी दावत को हम लेकर उठें। ये किरदार जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अंदर था, उसकी बरकत को आज भी हम देखते हैं कि वो वादी के अंदर बिवादी गैर इजी जरीन, जहाँ पर एक झाड़ भी नहीं था, पानी का ख़तरा भी नहीं था, वैसी वादी के अंदर अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वह अज़्ज़िन और अज़ा लगाओ, और उस अज़ा की बरकत यह है कि आज भी लोग जौख दर जौख हज के लिए बैतुल्लाह को, बैतुल अतीक की तरफ दौड़ते हैं। ये जो बरकत अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अज़ा में रखी थी,
वो ये दायियाना औसाफ और किरदार की वजह से थी। उस मौके पर ना कुछ माइक्रोफोन था, ना कुछ ब्रॉडकास्ट करने की सर्विस थी, एक अकेला तनहा आदमी है और ऐसी वादी के अंदर अजान लगाता है, और उसकी बरकत अल्लाह ताला इस तरीके से देता है कि कयामत तक लोग अल्लाह के घर की तरफ जौफ दर जौफ भागते रहेंगे, जाते रहेंगे और उसका हज करते रहेंगे। ये दायियाना किरदार को अगर हम समझने की कोशिश करेंगे तो चार अहम नुकात हैं जो इस किरदार के तहत हमको इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में ख़ास तौर से नज़र आते हैं। पहली चीज़, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में खुलूस, कुनूत और हनीफियत की झलक है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्ना इब्राहिम काना उम्मतन खानितल लिल्लाही हनीफ वलम यकु मिनल मुशरिकीन। दर हकीकत इब्राहिम अपने आप में एक उम्मत था, खानितल लिल्लाह, अल्लाह के सामने अपने आप को वो ओबीडियंस के साथ, सिंसियरिटी के साथ अपने आप को सबमिट कर किया था, हनीफा, और वो हर चीज को छोड़कर, सारी दुनियावी अट्रैक्शंस को, सारी नफसानी ख्वाहिशात को छोड़कर बस अल्लाह के सामने अपने आप को पेश किया और अल्लाह ताला के पास अपने आप को सबमिट किया। वलम यकुन मिनल मुशरिकीन, और वो शिर्क करने वालों में से नहीं थे। ये जो क्वालिटी है कि खुनूत बन जाए, कुछ बात नहीं कहेंगे, चूं चरा नहीं करेंगे, अल्लाह कहे कि इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम, जब रब कहे कि अपने आप को सबमिट करो तो फौरन इकरार होगा और फौरन अमल होगा, या इन असलम तो रब्बिल आलमीन, मैं अपने आप को रब्बिल आलमीन के सामने पेश करता हूँ, सर तस्लीम खम पेश करता हूँ। ये एटीट्यूड कुनूत है, ये एटीट्यूड हनीफ है। दुनिया के कोई अट्रैक्शंस, दुनिया के अंदर लोग क्या बोलेंगे उसका डर नहीं, बल्कि अल्लाह को मैं कैसे राजी करूँ। दुनिया के अंदर दुनिया की मालो दौलत जमा करना, दुनिया के खुशियों को समेटने से ज़्यादा आखिर की जो बाकी रहने वाली अल्लाह ताला का जो अजर है उसको हासिल करने की फिक्र रहना, ये सिंसियरिटी, ये डिवोशन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अंदर हमको मिलता है, और ये चीज़ दावत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब इंसान के अंदर दुनिया का कोई अट्रैक्शन नहीं होता है, दुनिया के कोई माने नहीं होते हैं, तो अपनी पूरी ज़िंदगी को दावत के काम के अंदर लगा देता है। अगर एक पैर दुनिया की कश्ती में और दूसरे पैर को दावत और आखिरत की कश्ती के अंदर रखने की कोशिश करेंगे तो इंसान को कुछ भी हासिल नहीं होगा। अल्लाह ताला फरमाता है कि वमिनन्नासि मन यअबुदुल्लाह अला हर्फ, इंसानों में कुछ लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल अनी पर रह के, कैट ऑन द वॉल की तरह बॉर्डर पे अल्लाह की इबादत करते हैं। जब हालात साजगार होते हैं तो इस्लाम के ऊपर अमल करते हैं, और जब हालात ना साजगार होते हैं, मुश्किल होते हैं, तो वो उल्टे पांव फिर जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि खसरत दुनिया वाला आखिरत, ये लोग दुनिया के अंदर भी और आखिरत में भी खसारा पाने वाले हैं, और ये सबसे बड़ी और सरी लॉस है, खसारा है। हमको पूरी यकसुई के साथ, पूरी सिंसियरिटी और डिवोशन के साथ ये अहद करना चाहिए और इस जिम्मेदारी को कबूल करना चाहिए कि मेरा मकसद जीने का ये है कि लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाऊँ, अल्लाह मुझसे राजी हो जाए और मेरे साथ जो लोग हैं मैं उनको भी अल्लाह की रजामंदी की तरफ लेकर जाऊं। ये हमारी जिंदगी का मकसद जब ही हो सकता है जब हम पूरी सिंसियरिटी के साथ करें। अगर हमको दुनिया भी चाहिए, दुनिया के अंदर भी हम माल चाहते हैं, दुनिया के अट्रैक्शंस और दुनिया के ख्वाहिशात को भी पूरा करना चाहते हैं, और फिर संडे टू संडे दावती काम करना चाहते हैं, तो ये इस तरीके का मिशनरी वर्क नहीं होता है। ये इखलास, ये खुनूत और ये हनीफ की कैफियत हमारे अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। इससे दावत के अंदर वो तासीर आएगी, वो असर आएगा कि लोग भी उसकी हकीकत को समझेंगे, वरना सिर्फ लिप सर्विस होगी तो आप एक सेल्स पर्सन बन जाएंगे, एक सेल्स बॉय बन जाएंगे जो घर को जाएगा, खटका मारेगा, एक पैम्पलेट देगा, और लोग जिस तरीके से सेल्स पर्सन के मुंह पे दरवाज़ा मारते हैं उस तरीके से दरवाज़ा लगा के आपको भिजा देंगे। और अगर हम ये समझते हैं कि उस तरीके से हम काम करके दावत का हक अदा कर रहे हैं, तो ये काम का ना आज की इस दुनिया के माशरे में, समाज में उसका असर होगा, ना कयामत के दिन उसकी कोई वैल्यू होगी। ये पूरी सिंसियरिटी के साथ इस काम का आगाज करने की हम सबको कोशिश करनी चाहिए। दावती किरदार के अंदर दूसरी अहम चीज़ जो ज़रूरी है, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अंदर हमको मिलती है, वो गौर व फिक्र की आदत है। तफक्कुर करना, तदब्बुर करना, अल्लाह की आयतों पर गौर करना, ये ऐसी क्वालिटी है कि इंसान के अंदर यकीन पैदा होता है। वो जो काम कर रहा है उस काम के अंदर उसको और ज़्यादा सुकून मिलना शुरू होता है। ये गौर व फिक्र करना, ये तमानियत कल्ब की तलाश करना, ये दावती किरदार के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अल्लाह ताला फरमाता है वकज़ालिका नुरी इब्राहीम मलकूत अस्समावाति वल अर्ध वलियकूना मिनल मुकीन, और उसी तरीके से हमने इब्राहिम को आसमान और ज़मीन की जो निशानियां हैं, अल्लाह ताला का जो किंगडम है आसमान और ज़मीन में, उसके अंदर की निशानियां हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बताई। क्यों बताई? वलियकूना मिनल मुकीन, ताकि वो यकीन करने वालों में से हो जाए। हर रसूल को अल्लाह ताला एक ऐसी निशानी बताता है जिससे उनके दावती सफ़र के अंदर उनके खुलूक को रिबात हासिल हो, उनके कदम को सिबात हासिल हो। अल्लाह ताला उनको निशानियां बताता है, और वो निशानियां कहाँ पर है? अल्लाह ताला फरमाता है कि नूरी इब्राहिम मलकूत अस्समावाति वल अर्ध, ज़मीन और आसमान के अंदर अल्लाह ताला का जो मुल्क है उसके अंदर अल्लाह ताला ने निशानियां दिखाई। ये गौर व फिक्र करना, आसमान की तरफ देखना, ज़मीन के अंदर फैल कर देखना, गौर व फिक्र करना, इबरत हासिल करना, ये एक दाई के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। ये इम्पॉर्टेंस का इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से हमको जो सबक मिलता है कि अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आसमान और ज़मीन की मिल्कियत मुल्क में निशानियां बताई, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने गौर किया और उसी निशानियों से फिर अपनी कौम से मुनाजिरा किया। उसको फिर आगे हम डिस्कस करेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन पर कुरान मजीद नाजिल हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह आले इमरान की एक आयत नाजिल हुई, इन फी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب, के बेशक ज़मीन और आसमान की तख्लीक में रात और दिन के पलटने में अल्लाह ताला ने अकलमंदों के लिए निशानियां रखी। ये आयत जब नाजिल हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारो खतर रोने लगे। बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु जब फजर के मौके पर अल्लाह के रसूल को बुलाने के लिए जाते हैं, देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं, आपसे सवाल करते हैं, तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि रात में ये आयत नाजिल हुई। उसके बाद में फरमाते हैं फवैलुल लिमन खरआ, लानत हो उस पर, वैल हो उस पर जो इस आयत की तिलावत करे, वलम ये तफक्कर फीहा, उसके बाद गौर फिक्र ना करे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर के मौके पर तिलावत करते और इस आयत पर पहुंचते, तो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत करते हुए जब इस आयत पर पहुंचते तो रुक जाते और आसमान की तरफ अपनी नज़रों को फेरते और गौर व फिक्र करना शुरू करते। अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर व फिक्र के अंदर मसरूफ हैं। जबकि आपके ऊपर हक नाजिल हुआ, हम दाई का काम करना चाहते हैं, हम उसी सुन्नत को फॉलो करना चाहते हैं, तो हमको भी गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। जब हम गौर करेंगे वलियकूना मिनल मुकीनीन, हम भी यकीन करने वाले बन जाएंगे। हमारी दावत के अंदर वो पुख्तगी के साथ, वो यकीन के साथ वो अल्फाज निकलेंगे। उस यकीन के साथ जब हम दावत देने के लिए जाएंगे तो सामने जो भी चैलेंजेस आएंगे, हम उस चैलेंजेस को फेस करने के लिए हमारे अंदर ताकत पाएंगे। ये गौर व फिक्र की आदत हमारे अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब नमरूद के साथ डिबेट करते हैं, डिबेट के अंदर आप नमरूद को कहते हैं कि मेरा रब तो वो है जो ज़िंदगी और मौत देता है, तो नमरूद भी जवाब देने की कोशिश करता है और उसके जवाब के अंदर उसकी जहालत का इजहार हो जाता है। उस डिबेट के बाद में अल्लाह ताला आगे की आयतों में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक सवाल अल्लाह ताला से जो किए थे उसको पेश करता है कि विस्खाला इब्राहिम रब्बी अरिनी कैफ तुहयिल मौता, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरे रब, मुझे बता कि तू मरने के बाद कैसे जिंदा करता है। अल्लाह ताला पूछता है खाला अवलम तुमीन, क्या तू ईमान नहीं रखता? इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि खाला वला, हाँ मैं ईमान तो रखता हूँ, वला कि लियत मैं नखलवी, मगर मैं चाहता हूँ कि मेरे दिल को इत्मीनान हो जाए, वो दिल को सुकून मिल जाए। यानी गौर फिक्र का सिलसिला भी जारी है, मगर उसके साथ में डाउट नहीं है, शक नहीं है कि अल्लाह ताला आखिरत में फिर से पैदा करने वाला है, मगर बस एक इत्मीनान कैफियत के लिए और ज़्यादा यकीन पैदा करने के लिए जो अपोजिशन डिबेट कर रहा है उसको और अच्छे से जवाब देने के लिए जो दिल के अंदर इत्मीनान चाहिए, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह से पूछते हैं कि लियत मिन्ना खलवी, दिल के इत्मीनान के लिए मैं सवाल करता हूँ। ये दिल का इत्मीनान, ये बातचीत में और हमारे ईमान और यकीन के लिए गौर व फिक्र की आदत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये दावती किरदार की दूसरी अहम ज़रूरत है जिसको आज हम सबको पैदा करने की ज़रूरत है। आज हमारा वक्त मोबाइल के स्क्रीन के अंदर ज़्यादा लगता है। हमारे ऊपर जो अल्लाह ताला ने छत बनाया बग़ैर अमदिन तरौनहा, बिना किसी पिलर्स के जो नज़र आए, ऐसे आसमान के नीचे हम रहते हैं और हम शायद ही आसमान की तरफ नज़र उठाते हैं और गौर व फिक्र करते हैं। हम हमारे स्क्रीन्स को बाजू रखें और इतना बड़ी आयत जो अल्लाह ताला ने हमारे सामने हमारे ऊपर रखी है उस पर गौर करना शुरू करें, और ये गौर जब हम करेंगे तो
तो हमारे इस काम के अंदर और कॉन्फिडेंस पैदा होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, अमरनी रब्बी बितिस इन, मेरे रब ने मुझे 9 बातों का हुक्म दिया। उसके अंदर एक अहम बात यह फरमाया कि वह नजर इबरतन, ये कि मेरी नजर इबरत वाली नजर, गौर फिक्र करने वाली, जहां भी नजर पड़े वहां से इबरत हासिल करे, लेसन हासिल करने की कोशिश करे, ये दाइयाना किरदार के लिए बहुत अहम। दाइयाना किरदार में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत से हमें जो सबक मिलता है वो शुजात का और तवक्कल का है। तवक्कल के एक माने तो ये है कि रास्ते में जो भी मुश्किलात आए अल्लाह के तवक्कल के साथ कि अल्लाह ताला मेरे साथ है, इंसान उस रास्ते पर चलता रहे, और तवक्कल के साथ ही जुड़ा हुआ शुजात है। ऐसा हरगिज नहीं हो सकता कि इंसान बहुत ब्रेव है मगर वो अल्लाह के ऊपर तवक्कल नहीं करता। ये जो शुजात की बात हम कर रहे हैं, ये शुजात तवक्कल के साथ जब आती तो वो दाइयाना औसाफ के अंदर होती। नमरूद के सामने जब जाके इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुकालमा करते हैं, डिबेट करते हैं, पूरी कौम के सामने डायलॉग करते हैं, डिस्कस करते हैं, उनको बताते हैं कि अल्लाह की निशानियां क्या हैं, उनको कहते हैं कि तुम्हारे बाप दादा जो फॉलो करते थे वो तो सरी जलालत का रास्ता है। ये पूरे काम जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम करते हैं, ये वो मौका है जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरी ज़मीन में अकेले जो अल्लाह की इबादत करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका जा रहा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मिलती है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जा रहा था तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने रब से कह रहे थे कि ए अल्लाह, तू आसमान में तन्हा है और जमीन में तेरी इबादत करने वालों में मैं तन्हा हूं। ये अकेले इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ये जो माइनॉरिटी का एक टैग मुसलमानों को लगाया गया और बार बार दोहरा कर ये एहसास दिलाया गया कि माइनॉरिटी है और बस अपने हुकूक बचाने के लिए, अपनी प्रोटेक्शन के लिए, सेल्फ प्रिजर्वेशन के लिए काम करो, ये जो ब्रेवरी के खिलाफ वाली बात है, ये जो बुजदिली की कैफियत पैदा की गई है उसको दूर करने की ज़रूरत है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरे मुल्क में, सिर्फ पूरे मुल्क में नहीं बल्कि उस वक्त की पूरी दुनिया में अकेले आदमी हैं जो अल्लाह की इबादत करने वाले हैं। वक्त के बादशाह से वो लड़ जाते हैं, वक्त के बादशाह से डायलॉग करते हैं, डिबेट करते हैं, उसको हरा देते हैं। पूरी कौम के सामने जब पूरी कौम आपको मारने के लिए तैयार है, पूरी कौम कहती है कि हर रिखू हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पकड़ो और जला डालो, जब आपका बाप खुद ये कहता है कि अगर इस दावत काम से तुम नहीं रुकोगे तो मैं तुमको संसार करके मार डालूंगा, ये पूरी कैफियत के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस दावत के काम के अंदर लगे हुए अकेले हैं मगर अल्लाह ताला पर तवक्कल है, और उस तवक्कल के साथ वो शुजात उनके अंदर आती है कि हर किसी से लड़ जाते हैं और इस्लाम की दावत का काम करते रहते हैं। ये शुजात और ये तवक्कल आज नौजवानों के अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। अगर ये क्वालिटीज ना हो तो कुछ न्यूज़ आएगी और लोग डर जाएंगे और दावत के काम को छोड़ देंगे। सिर्फ कुछ पेपर्स के और सिटीजनशिप के मुतालबात की न्यूज़ आएगी और लोग डर के दावत के काम से पीछे हट जाएंगे। ये बुजदिली को छोड़कर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से शुजात का सबक सीखकर हमको दावत के काम के अंदर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। दावती किरदार के अंदर आखिरी बात जो अहम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से हमको मिलती है वो नरम दिली, बुर्दबारी, लोगों की हिदायत के लिए तड़प उठना, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से हमको सबक मिलता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप के लिए दुआ करते हैं, वो बाप जो आपको घर से बेदखल कर देता है, वो बाप जो कत्ल करने की धमकी देता है और इस्लाम को कबूल करने से बिल्कुल एराज करता है, वैसे बाप के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं। अल्लाह ताला उस दुआ के बैकग्राउंड में फरमाता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो जो दुआ कर रहे हैं, जबकि अल्लाह ताला का ऐलान हो चुका है कि वो ऐसे लोग जो अल्लाह के दुश्मन हैं, ऐसे लोग जो इस्लाम के दुश्मन हैं, जो अपनी अपने घुमंड में और तकब्बुर में इस्लाम कबूल करने वाले नहीं हैं, अल्लाह ताला उनको माफ़ नहीं करेगा, मगर उसके बावजूद भी जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं और बाद में फिर अल्लाह के बोलने पर उससे फिर रुक जाते हैं, अल्लाह ताला एक अहम क्वालिटी का वहाँ पर जिक्र करता है, फरमाता है इन इब्राहिम अला अवाहुन हलीम, बेशक इब्राहिम बड़ा रखीखुल खल्ब, नरम दिल और खुदा तर्स इंसान था, बुर्दबार आदमी था। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की क्वालिटीज़।
बाप के लिए दुआ करना समझ में आने वाली बात है। हाँ, बाप हिदायत के रास्ते पर नहीं आया तो वो तकलीफ थी, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ किए थे, मगर सिर्फ बाप के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास वो दर्द था। अल्लाह ताला सूरह हूद के अंदर फरमाता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब खुशखबरी देने के लिए फरिश्ते जाते हैं तो खुशखबरी के साथ वो ये भी खबर देते हैं कि लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब भी अल्लाह ताला नाजिल करने वाला है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अभी अभी खुशखबरी मिली थी कि बेटा पैदा होने वाला है। इतनी बड़ी उम्र हो गई कि अल्लाह से बार बार दुआ कर रहे थे कि अल्लाह ताला जुर्रियत औलाद अता करे, औलाद अता की गई। उस खुशखबरी के साथ ये भी खबर दी गई कि लूत अलैहिस्सलाम जिस कौम की तरफ है के पास है वहां पर अल्लाह ताला अजाब भेजने वाला है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है युजादिलुना फी कौमी लूत। जब इब्राहिम को वो खबर दी गई कि लूत के पास अजाब आने वाला है तो वो अपने रब से झगड़ा करने लगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह से मुजादिला करने करने लगे, अल्लाह ताला से झगड़ा करने लगे कि ऐ अल्लाह उस कौम कुछ और मोहलत दे दो, शायद कि वो तेरे रास्ते की तरफ पलट जाए। लूत अलैहिस्सलाम की कौम का जब हम जिक्र करते हैं तो वो जो घिनौना अमल करते थे, वो जो होमोसेक्सुअलिटी के बदतरीन अमल के अंदर मुब्तला वो कौम थी, उस नाम को जब हम सुनते हैं तो हमारे कराहियत सी कैफियत आती। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब खबर दी गई कि उन पर अजाब आने वाला है तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेचैन हो गए, अल्लाह से झगड़ा करने लगे कि अल्लाह अजाब कुछ देर के लिए रोक दे, टाल दे, उनको मोहलत दे दे। अगर आज किसी ऐसे शख्स के सिलसिले में जो दुश्मन हो, जो बुरी बुरे आमाल के अंदर मुब्तला हो, उस पर अजाब की खबर आए तो शायद हम आसानी के साथ बोल दें कि उसके ऊपर अल्लाह का अजाब आया, अच्छा ही हुआ, ऐसा होना चाहिए था। ये जो एटीट्यूड आज आया है, ये दाई का एटीट्यूड हरगिज नहीं हो सकता, मिल्लत इब्राहिम पर चलने वाले का एटीट्यूड हरगिज नहीं हो सकता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम लूत अलैहिस्सलाम के सिलसिले में अल्लाह के सामने केस पेश करते हैं, केस पेश करते हुए कहते हैं कि ऐ अल्लाह उनको कुछ और मोहलत दे दे, टाल दे अजाब को ताकि वो तेरे रास्ते की तरफ पलट आए। अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्ना इब्राहिम अल हलीम अवाह मुनीब। दर हकीकत इब्राहिम बड़ा हलीम, रफीकुल कल्ब, नरम दिल और बुरदबार आदमी था। ये वो उनकी कैफियत थी कि लोगों पर जब अजाब आता, लोगों को हिदायत के रास्ते से हिदायत का रास्ता उनको नहीं मिलता तो बेचैन हो जाते, तड़प उठते, अल्लाह से दुआ करते कि अल्लाह ताला अजाब को टाल दे और उनको हिदायत दे। ये कैफियत एक दाई के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर हम सिर्फ ऑफिशियल अंदाज में ऐसा विदाउट एनी रिलेशनशिप दावत का काम करने की कोशिश करेंगे तो हमारी दावत के अंदर असर नहीं होगा। उनके दिल के साथ जुड़ जाए, उनके साथ एम्पति रखें, वो दर्द महसूस करें कि अगर ये हिदायत के रास्ते पर नहीं आएंगे तो ये अजाब में मुब्तला हो जाएगा, ये मेरी जिम्मेदारी कि मैं उसको बचाने की कोशिश करूं। जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं तुम्हारी कमरें पकड़ पकड़ कर तुम्हें खींच रहा हूँ। ये कैफियत हमारे अंदर पैदा करने की जरूरत है। हम बेचैन हो जाएं कि हमारे साथ जो बेंच में बैठता है कॉलेज में वो अल्लाह से नावाकिफ है, वो अल्लाह के रास्ते से नावाकिफ है, मैं उसे अल्लाह के रास्ते पर लाने की फिक्र करूं। मेरे पड़ोस में एक घर है, वो पटाखे फोड़ते हैं, वो रंग उछालते हैं, और मैं जब ईद मनाता हूँ तो मेरे दरवाजे के सामने से बस खून बहता है, मगर मैं कभी उसके घर पे जाकर दस्तक देकर ये अल्लाह की किताब की एक आयत सुनाया। ये जो कैफियत है, ये जो हमारी बेरुखी है दावत के काम के साथ, लोगों के साथ जिन तक दावत पहुंचाना है, हम हक अदा नहीं कर सकते। लोगों के साथ कनेक्ट होने की जरूरत है। कनेक्ट होना के माने सिर्फ फोन के अंदर फोन नंबर सेव कर देना, कॉन्टैक्ट सेव कर लेना नहीं है। कॉन्टैक्ट के साथ में कनेक्ट होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और कनेक्ट होने के माने ये है कि उनका दिल, उनका दर्द दिल के अंदर रखें कि हम उनको अल्लाह के दीन की तरफ बुलाएं। ये दर्द जब पैदा होगा तो हम और ज्यादा कोशिश करेंगे कि लोग इस्लाम की तरफ आए, वरना हम एक बार जाएंगे, दो बार जाएंगे और उसके बाद में फिर हम बस छोड़ देंगे कि नहीं, मैं बोल दिया, मेरा काम हो गया। ये लूज जो एटीट्यूड है, केयरलेसनेस का काम है, ये दाइयाना औसाफ नहीं होते हैं। बिल्कुल जिम्मेदार बन के, एहसास जिम्मेदारी के साथ, और लोगों का दर्द दिल के अंदर रखते हुए दीन का काम हमको करने की जरूरत है। ये चार नुकात इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दाइयाना औसाफ और किरदार से मैंने आपके सामने पेश की थी। दूसरा अहद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती काम के लिए तैयारी है।
प्रिपरेशन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कैसे की। पहले चीज़ तो मैं ऑलरेडी जिक्र कर चुका हूँ कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम गौर व फिक्र करने वाले थे, अल्लाह की आयतों पर, अल्लाह की निशानियों पर गौर व फिक्र करते, और ये दावत के काम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप अगर दावत का काम करना चाहते हैं तो आप गौर व फिक्र करें, आप गौर करेंगे तो आपको दावत पेश करने का सलीका और सलाहियत आपके अंदर पैदा होगी। दूसरी अहम चीज़ दावती तैयारी के अंदर जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत से हमको मिलती है, वो अपने अफराद ख़ानदान की तैयारी। दावत का काम अकेले होने वाला नहीं है, ये घर की पूरी यूनिट, और जब एक घर ऐसा बन जाए फिर दूसरा घर ऐसा बन जाए तो पूरी मिल्लत ऐसा बनती है कि हर घर मिल्लत इब्राहिम ही पर चलने वाला हो जाए, हर घर दावत के काम के अंदर लग जाए। ये तैयारी और तरबियत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अफराद ख़ानदान की थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो दूध पीता बच्चा है, उसको उसके साथ बीबी हाजरा को ऐसी वादी के अंदर छोड़ देते हैं जहाँ पर लाइफ के कोई और साइंस नहीं है, ना झाड़ है ना पानी है, वहाँ पर छोड़ते हैं और बस पलट के निकल जाते हैं। आपकी बीवी आपसे पूछती है कि यहाँ पर लाकर आपने क्यों छोड़ा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कोई जवाब नहीं देते हैं। जब सवाल होता है कि अल्लाह का ये हुक्म है तो कहते हैं कि हाँ ये अल्लाह का हुक्म है, तो फौरन कबूल कर लेती है, एक्सेप्ट करती है कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो ये मुझे मंजूर। ये जो बीवी की तरबियत हुई थी, ये जो बीवी का साथ दावत के अंदर, ये जो कॉन्फिडेंस देता है दावत के काम के लिए, ये तैयारी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने घर में की थी। जब पूरी कौम आपको झुटला रही थी तो आपकी बीवी थी हजरत सारा अलैहिस्सलाम जो आपका साथ दे रही थी। ये घर की तैयारी करना, अफराद ख़ानदान को साथ लेना, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से हमको सबक मिलता है। तैयारी के अंदर एक अहम चीज़ औलाद के लिए दुआ करना भी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सिलसिले में हमको मालूम है कि आपकी बहुत ज़्यादा बड़ी उम्र होने के बाद में अल्लाह ताला ने आपको औलाद अता की, तकरीबन 100 साल की आपकी उम्र हो गई थी जब अल्लाह ने आपको औलाद से नवाजा था। आप मुस्तकिल तौर पर अल्लाह से दुआ करते थे कि रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, ऐ अल्लाह मुझे ज़ुर्रियत अता कर, नेक और साले औलाद अता कर। ये औलाद दुनिया के अंदर सपोर्ट करने के लिए, फाइनेंशियली या नाम को फैलाने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह के काम को, अल्लाह के नाम को आम करने के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ थी कि मैं जो मकसद के साथ ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, मेरे गुजरने के बाद में मेरी ज़ुर्रियत भी इसी काम के अंदर लग जाए, मेरी ज़ुर्रियत भी इसी काम को लेकर आगे बढ़े, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये तड़प थी, इसीलिए दुआ करते जाते थे और अल्लाह ताला ने आपको फिर औलाद अता की। जब औलाद अता हुई तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उसके बाद में भी मुस्तकिल दुआ रहती कि रब्बी जालनी मुखीम अस्सलाती व मिन ज़ुर्रियती, ऐ अल्लाह मुझे नमाज कायम करने वाला बना और मेरी औलाद को भी नमाज कायम करने वाला बना। इस तरीके से अपनी ज़ुर्रियत के लिए दुआ भी करते और उनको मुस्तकिल तौर पर वसीयत भी करते कि इस दीन पर जिसको अल्लाह ने पसंद किया है उसको अख्तियार करें। अल्लाह फरमाता है वसा बिहा इब्राहिम व बनीहि व याकूब, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नसीहत की अपने बेटे से या फिर याकूब से, या बनी या इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन, ऐ बेटे तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने इस दीन को पसंद किया है, वला तमूतुनल्ला वअंतुम मुस्लिमून, और तुमको मौत ना आए मगर इस हालत में कि तुम मुसलमान। ये वसीयत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, हम देखते हैं कि इसी वसीयत को फिर इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम भी दोहराते हैं अपनी औलाद के सामने। ये जो तैयारी थी कि पैदाइश से तरबियत कर रहे हैं और फिर आखिरी अय्याम के अंदर भी फिर वसीयत कर रहे हैं कि इसी दीन पर जमे रहना, उस दीन को जिसको अल्लाह ने तुम्हारे लिए पसंद किया, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरबियत का एक बहुत बड़ी बड़ा सबक हमको यहाँ पर मिलता है। सिर्फ दावत का काम करने के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम अकेले निकल गए हरगिज़ नहीं था, बल्कि हम देखते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब काबे की तामीर कर रहे हैं तो अकेले नहीं बल्कि अपने फर्जंद को साथ लिए कर रहे हैं। वही जरफा इब्राहिम अल-ख़वाइद मिन अल-बैत व इस्माइल, जब इब्राहिम काबे की दीवार बुलंद कर रहे थे अपने बेटे इस्माइल के साथ और दोनों दुआ किए जाते थे कि रब्बना तखब्बल मिना अल्लाह हमसे कबूल फरमा। ये जो कामों के अंदर, नेक कामों के अंदर, इस्लाम के रास्ते के अंदर अपनी औलाद को साथ लेकर काम करने से जो तरबियत होती, उसका असर ये होता है कि जब कहा जाए कि मैं ख्वाब में देखता हूँ कि इन्नी अजबहु का, कि मैं तुमको जुबा कर रहा हूँ, तो बेटे की तरफ से भी जवाब आएगा कि आप कर गुजरिए, कि वो कर गुजरिए जिसका आपको हुक्म दिया जा रहा है। ये जो क्वालिटी पैदा की गई, ये जो
ओबीडियंस इस्माइल अलैहि सलाम के अंदर आई थी। ये जो आदाब फर्जंदी इब्राहिम अलैहि सलाम के अंदर पाई गई थी, ये उस तरबियत के बाद थी कि बचपने से उनकी माँ ने उनकी तरबियत की, बाप ने दावत के काम के अंदर, तामीर काबा के काम के अंदर साथ लिया, तो बेटे की भी तरबियत वो हुई कि अल्लाह ताला की इबादत के अंदर, अल्लाह ताला के सबमिशन के अंदर अपने आप को पेश करना, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने ख़ानदान की को तैयार करने के अंदर उनका जो रवैया था, जो तरीक़ा था, वो हमको मालूम होता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब ख़ानदान को तैयार कर रहे थे तो वो नेक्स्ट जनरेशन को भी तैयार कर रहे थे। इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी कराते हैं और शादी के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम के घर को जाते हैं। घर को जब जाते हैं तो घर पर इस्माइल अलैहिस्सलाम मौजूद नहीं होते हैं। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम की बीवी से इब्राहिम अलैहिस्सलाम खैर खैरियत पूछते हैं और हालात के बारे में सवाल करते हैं। तो बीवी का जवाब होता है कि नहीं, हालात बहुत बुरे हैं, बहुत मुश्किल से खाना पीना होता है और सिर्फ वही एक चीज़ खाने को मिलती है, और वो नाशुकरी का जब इजहार करती है तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम निकलते हुए कहते हैं कि जब इस्माइल आए तो सलाम कहना और कहना कि तुम चौखट बदल लो। इस्माइल अलैहिस्सलाम जब घर को वापस लौटते हैं, पूछते हैं कि क्या कोई आए थे, तो कहते हैं कि एक बूढ़ा शख्स आया था, और डिस्क्राइब करते हैं कि वो दिखने में कैसे थे, और कहते हैं कि उन्होंने कहा कि इस्माइल को सलाम कहना और अपनी चौखट को बदल लेना। और इस्माइल अलैहिस्सलाम समझ जाते हैं कि उसका माने क्या हैं, वो बीवी को तलाक दे दे और फिर दूसरी शादी करते हैं। और फिर से इसी तरीके से इब्राहिम अलैहिस्सलाम घर जाते हैं, इस्माइल घर पर मौजूद नहीं होते हैं, इस्माइल की जो बीवी होती हैं उनसे सवाल करते हैं कि हालात कैसे हैं। तो जैसे भी हालात हैं वो अल्लाह का शुक्र अदा करती है कि अल्लाह ताला ने जो भी दिया है वो अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है, अल्लाह का शुक्र बजा लाती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो पानी और गोश्त जो उनको आता हुआ था, उसी दो चीज़ों का जो जिक्र उनकी बीवी ने किया था, उसी दो चीज़ों की बरकत के लिए दुआ करते हैं। और फिर इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए पैगाम छोड़ जाते हैं कि जब इस्माइल आए तो सलाम कहना और कहना कि इसी चौखट को मजबूती के साथ थामे रहे। इस्माइल अलैहिस्सलाम उस पैगाम को जब सुनते हैं तो समझ जाते हैं कि इस शादी के साथ जुड़े रहने की इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नसीहत की। इस वाक़े के अंदर एक बहुत बड़ा सबक मिलता है। आज के माशरे के अंदर जब अखलाकी पस्ती, फहाशी हर किसी के जेब के अंदर आसानी से एक्सेसिबल है, ऐसे ज़माने के अंदर नौजवानों की शादी जल्दी से कराना, और शादी कराना सिर्फ इसलिए नहीं कि खुशी का एक मौका होगा, उम्र आ गई, ग्रैंड चिल्ड्रन देखना है, ये नियत ना हो, बल्कि नियत ये हो कि वो दावत के काम के अंदर यकसुई के लग जाए। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत से सबक मिलता है। वो अपने औलाद की शादी करवाते हैं और उसके बाद में भी देखते हैं कि उनको कैसी बीवियां मिली। ये फिक्र वालदेन की अपनी औलाद की ज़िंदगी के साथ जब होती है, और वो फिक्र दावत के लिए कि इनकी ज़िंदगी जिस तरीके से ओरिएंट हो जाए वो दावत के लिए, इस्लाम के काम के लिए लग जाएंगे, ये सबक हमको मिलता है कि पूरे दुनिया के अट्रैक्शन से उनको बचाया जाए और उनकी ज़रूरत को पूरा करने के लिए ये हलाल रास्ता उनके लिए फराहम किया जाए, और उसके बाद भी उनकी ज़िंदगी पर नज़र रखी जाए। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब फरमाया कि बीवी नाशुकरी थी तो चौखट बदल लें, यानी तलाक देकर दूसरी शादी करने की जो बात इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिखाई थी, ये शुक्रगुजारी जो इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है एक दाई के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अल्लाह ने जब फरमाया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने आप में एक उम्मत थे, वहाँ पर अल्लाह ताला ने अगली आयत में फरमाया कि शाकिरल लियनमी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम शुक्रगुजार बंदे थे, अल्लाह ताला ने जो नेमतें उनको अता की थी उस नेमतों के सिलसिले में वो अल्लाह के शुक्रगुजार थे। इजतबाहु वहदाहु इला सिरात मुस्तकीम, इसलिए अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सेलेक्ट किया, चूज़ किया और सही रास्ते की अल्लाह ताला ने हिदायत की। ये शुक्रगुजारी की कैफियत जब पैदा होती तो इंसान के हालात अगर ख़राब हों, जेब टाइट हो, वो दूसरे चीज़ें जो लग्जूरियस दूसरे लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उसके पास मौजूद भी ना हो, तो वो बिल्कुल कंटेंट हो के इत्मीनान के साथ ज़िंदगी गुजारता है, क्योंकि उसके सामने उसका मकसद है ज़िंदगी वाज़ह होता है कि मुझे दावत का काम करना है, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना है, अल्लाह को राज़ी करना है। ये चीज़ शुक्रगुजारी के साथ आती है। शुक्रगुजारी अगर नहीं होगी तो इंसान कंजूस बनेगा, इंसान ज़्यादा से ज़्यादा समेटने की फिक्र करेगा,
और ये जब फिक्र आ जाए कि अल्हाकु मुत्तकासुर, कसरत की फिक्र हो जाए कि ज्यादा से ज्यादा जमा कर लूं, तो वो दावत के रास्ते में लग नहीं सकते हैं। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम की बीवी नाशुक्री थी तो घर के अंदर डिमांड्स भी ज्यादा होंगे, तो वो फर्द दावती काम के अंदर फुल फ्लेज नहीं लग सकेगा। तो कहते हैं कि चौकट बदल लो, जब खुश शुक्र गुजार घर वाले आ जाएं तो पूरे इत्मीनान के साथ पूरा घर दावती काम के अंदर लग सकता है। ये सबक इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की जिंदगी से हमको मिलता है। ये घर की तरबियत और तैयारी दावत के काम के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की थी। दावत की तैयारी के अंदर जो आखिरी इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं रखना चाहूंगा वो घर वालों का इस्तेमाल है। दावत की तैयारी के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने पूरे अफराद खानदान को जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था इस्तेमाल किया। अपने एक बेटे को मक्का के पास डेप्यूट किया, एक बेटे को फलस्तीन के पास डेप्यूट किया, जॉर्डन की तरफ अपने एक भतीजे को डेप्यूट किया। इस तरीके से अपने अफराद खानदान को फैलाए रखना, हर किसी से दावत का काम लेना, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती तैयारी का एक बहुत अहम नुकता है कि अपने पूरे घर वालों के साथ ये काम करना है। ऐसा नहीं है कि घर में अगर एक फर्द ये दावत का काम करे तो वो पूरे पिछले 7 पुश्तों के लिए काफी हो जाएगा या पूरे घर के लिए काफी हो जाएगा। ये काम ऐसा नहीं, ये पूरे घर को मिलकर काम करने का है। इसीलिए अपने मैरिज चॉइसेस के अंदर, अपने प्रोफेशनल और कैरियर चॉइसेस के अंदर भी इसको सामने रखने की जरूरत है कि हम एज ए फैमिली दावत के काम के अंदर कैसे लग जाएं। दावत की तैयारी के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये बहुत बड़ा अहम सबक है कि पूरे घर के साथ इस काम के अंदर लग जाएं, अकेले नहीं बल्कि पूरी फैमिली की यूनिट, पूरे खानदान की यूनिट के साथ इस काम के अंदर लग जाएं। तीसरा जो अहम हेड इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती जद्दोजहद के अंदर सीखना है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिकमत अमली है। आप किस तरीके से, किस स्ट्रेटजीज के साथ, किस प्रायोरिटीज के साथ दावत का काम करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दावत का काम अपने घर से आगाज करते हैं। जब आप बिल्कुल नौजवानी की उम्र में थे, आप बिल्कुल यंग हैं, अभी टीन्स क्रॉस किए हैं, वैसी हालत के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम गौर फिक्र करते हैं और अपने बाप को दावत देना शुरू करते हैं। या अबती इन्नी कद जानी मिनल इल्म मालम याती का फत्तबेनी, ए अब्बा जान मेरे पास एक इल्म आया है जो आपको हासिल नहीं हुआ, फत्तबेनी अहदिका सिरातन सबिया, मेरी इत्तबा कीजिए ताकि मैं सीधे रास्ते की तरफ आपको लेके जाऊं। या अबती ला ताबुदी शैतान, ए अब्बा जान शैतान की इबादत ना करें, इन्ना शैतान कान अल रहमान यसिया, बेशक शैतान रहमान का बड़ा दुश्मन है। ये जो दावत का अंदाज इब्राहिम अलैहिस्सलाम का है कि अपने बाप से मुखातिब हैं या अबती, ये अल्फाज के अंदर ही इजहार होता है कितने रेस्पेक्ट के साथ, कितनी मोहब्बत और शफकत के साथ अपने उस बाप को दावत दे रहे हैं जो पत्थर बनाता है और पत्थर के सामने सर झुकाता है, और बार बार दुआ करते हैं कि या अबती, या बार बार दावत देते हैं या अबती या अबती। और वो बाप जब कहता है कि तुम इस दावत से रुक जाओ, अगर तुम नहीं रुकोगे तो वहजुरनी मलिया, मैं संसार करूंगा, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जवाब भी उसके बाद हम देखते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि सलाम अलैक, आप पर सलामती हो, सास्तग़फिरुलका, मैं आपके लिए अपने रब से दुआ करूंगा। ये कैफियत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कि अपने घर घर से दावत का काम शुरू करते हैं, अपने घर वालों को बुलाते हैं और एक दो बार के अंदर बेजार नहीं होते हैं, बार बार दावत का काम करते हैं यहाँ तक के हक अदा हो जाता है। ये काम की पहली सीढ़ी आप अपने घर से काम करेंगे। आप चिराग तो बाहर जला रहे हैं पर अगर घर के अंदर अंधेरा हो तो आप दावत का काम सही तरीके से नहीं कर सकते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से सीरत से हमें सबक मिलता है। ये स्ट्रैटेजी दावत के लिए मालूम होती है कि दावत का काम अपने घर से आगाज होना चाहिए, दावत का काम नौजवानी से शुरू होना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम नौजवानी से, जबकि नौजवानी में दूसरे अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होते हैं, नौजवानी के अंदर बहुत बड़े बड़े एम्बिशंस होते हैं, वैसे वैसी एज के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम दावत का काम शुरू करते हैं, घर से दावत का काम शुरू करते हैं। ये चीज़ आज हमको अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। ये जैसा मैंने इब्तिदा में कहा था कि ये पोस्ट रिटायरमेंट प्लान का काम नहीं होता है, ये पूरी ज़िंदगी चाहती है। कई लोग जानवर खरीदने के लिए गए हैं, जब जानवर खरीदने जाते हैं तो जानवर कितना यंग है, कितना अच्छा है,
कितना स्ट्रांग है वो देखने की कोशिश करते हैं। हम जानवर कुर्बान करने के लिए तो जवान और मेहनती और स्ट्रांग जानवर ढूंढते हैं, मगर जब इस्लाम के लिए अपने आप को कुर्बान करने की बात होती है तो हम उस वक्त का इंतजार करते हैं जब नमाज पढ़ने के लिए हमको कुर्सी पर बैठ के नमाज पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़ता है। इस तरीके से दावत का काम नहीं हो सकता है। आखिरी दो बातें कहते हुए मैं अपनी बात को खत्म करूंगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती हिकमत अमली के अंदर एक अहम चीज जो मिलती है वो ये है कि इंसानों के अकल को चैलेंज करना, इंसानों को एहसास दिलाना, उनके जमीर को जगाना, ये दावत के काम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दावत के काम के अंदर सिर्फ चैप्टर नंबर और वर्स नंबर सुना देना दावत का काम नहीं होता है, सिर्फ पैम्पलेट पहुंचा देना दावत का काम नहीं होता है, उनके जमीर को झिंझोड़ देना, उनकी आंखों को खोल देना, ये दावत का काम होता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिकमत अमली को जब हम देखेंगे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब कौम के सामने जाते हैं और कौम को दावत देते हैं आयतों से, डेमोन्स्ट्रेशन के जरिए से, जब बुतों को वो तोड़ते हैं, तो वो पूरे वाकये के अंदर अल्लाह ताला मेंशन करता है कि कौम का हाल ये था कि वो कौम फरजू इला अनफुसिहिम, वो अपने आप के अंदर अपने नफ्स की तरफ अपने दिल की तरफ रुजू किए, उनको एहसास हुआ कि हम गलत रास्ते पर हैं और वो कहते हैं कि फ़ालू इन्नकुम अंतुम ज़ालिमून, कि बेशक हम गलत रास्ते पर हैं, जुल्म करने वालों में। दावत का ये असर होना चाहिए, इंसान को एहसास हो जाए, उसका ज़मीर जाग जाए, इस तरीके से दावत का काम करने की ज़रूरत। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आसमान की निशानियों को देखकर लोगों से डायलॉग करते हैं, लोगों को बताते हैं कि मैं चांद की तरफ देखता हूं, और कहते हैं लोगों के लिए कि शायद ये खुदा हो सकता है मगर वो भी डूब जाता है, चांद भी डूब जाता है, सूरज भी डूब जाता है, ये जो लोगों को निशानियां बता बता कर उनसे डायलॉग करना है, लोगों के दिलों के अंदर एहसास पैदा करना है कि वाकई में हम गलत रास्ते पर हैं, हम जुल्म कर रहे हैं, हमको पलट कर सीधे रास्ते की तरफ आना है, उनके दिलों के अंदर एहसास होता है। वो जब बुतों को तोड़ते हैं तभी भी लोगों कौम के दिलों के अंदर यह एहसास पैदा होता है कि हम गलत रास्ते पर हैं, हम जुल्म कर रहे हैं, हमको पलटना चाहिए, पर वो तकब्बुर, वो इनाद जो इस्लाम से था, वो दुनिया की जो मोहब्बत उनके दिलों में थी, उन्होंने इस्लाम को एक्सेप्ट करने से इनकार किया। ये सबक हमको सीखना चाहिए कि हम लोगों के जमीर को कितना इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, कितना अपील कर रहे हैं, क्या हमारा शादी का रुख जितना अपीलिंग होता है, क्या हम हमारे दावती पैम्पलेट्स को उतना अपीलिंग बनाते हैं, क्या हमारी जबान के अंदर वो अपील, वो चाशनी, वो शीरीनी होती है कि लोग बैठकर सुने कि वाकई में बहुत अच्छी बात कही जा रही है। हमको चाहिए कि हम हमारी दावती जबानियाँ जो है, नरेटिव जो है, उसको इतने अपीलिंग अंदाज के अंदर पेश करने की कोशिश करें ताकि लोगों को इंटेलेक्चुअली भी हम जवाब दे सकें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सीरत से सबक मिलता है। बुतों को तोड़ने का जहाँ पर वाकया है, उस सिलसिले में एक क्लैरिफिकेशन करते हुए आगे बढ़ूँ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस खानदान में पैदा हुए थे वो खानदान रिस्पॉन्सिबल था बुतों की बुतों को बनाने का, बुतों को सप्लाई करने के सिलसिले में, इसीलिए वो मकाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हासिल था कि कौम आसानी से उन पर नहीं टूट पड़ सकती थी, उनकी मॉब लिंचिंग आसानी से नहीं हो सकती थी, क्योंकि उनका खानदान, उनके खानदान के पास वो अथॉरिटी, वो ऑथोराइजेशन मौजूद था। इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो एक्सट्रीम मेजर भी इख्तियार किया, और वो एक्सट्रीम मेजर पहले इख्तियार नहीं किया गया बल्कि पहले से उनसे गुफ्तगू होती थी, उनसे पूछा जाता था कि ये जो जिसकी तुम पूजा पाठ कर रहे हो ये क्यों कर रहे हो, वो कहते कि हमारे बाप दादा ऐसा करते थे, क्योंकि उनके पास कोई और जवाब नहीं होता। उनसे पूछते कि क्या ये बात करते हैं, क्या ये तुम्हारे मुश्किलों को दूर करते हैं, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम के डायलॉग के बाद, फिर आसमान की निशानियों की तरफ लोगों को मुतवज्जो कराते हैं, और उसके बाद में एक्सट्रीम सिचुएशन के मौके पर एक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन के साथ बताते हैं कि वाकई में ये बहुत अल्लाह, ये खुदा नहीं हो सकते, ये झूठे खुदा, ये एक एक्सट्रीम मेजर वो ऑथोराइजेशन के साथ इब्राहिम अलैहिस्सलाम करते हैं। उसकी नौबत आज हमारे समाज के अंदर नहीं आई, आज जाकर बुतों को तोड़ने का काम हमारा नहीं है, बल्कि ये जो बुत लोग दिल में बना बना बैठे हैं उसको तोड़ने की हमको फिक्र करना चाहिए, वो ऑथोराइजेशन हमारे पास है, क्योंकि हमारे पास बोलने का मौका है, हम बोलें, उनसे बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावती हिकमत अमली के अंदर मुनाजिरा करना, डिबेट करने की जो कैपेबिलिटी है का जो तरीका है वो भी हमको मिलता है। सिर्फ डिबेट करने के अंदर चीख चीख के बात करना नहीं है,
बल्कि इस तरीके से बात करना है कि सामने वाला के पास कोई जवाब ना हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि रब्बी अल्लज़ी युही व युमीत, कि मेरा रब तो वो है जो जिंदगी देता है और मौत देता है। तो बादशाह कहता है कि अना हुई वो उम्मीद, मैं भी जिंदगी देता हूँ और मौत देता हूँ। इतना उसका घटिया जवाब होता है कि उसका ना कोई इंटेलेक्चुअल बेस होता है, ना कोई कॉमन सेंस की उसके अंदर बात होती है। एक आदमी को छोड़ देता है और एक आदमी को कत्ल कर देता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस पॉइंट के ऊपर वहां पर रुक के उससे बहस नहीं करते, नहीं नहीं मेरा माना ये नहीं था, मेरे माने ये थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब समझ जाते हैं कि इस आदमी को डिबेट का सलीका नहीं है या ये बात को आसानी से समझता नहीं है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम फौरन इस तरीके से उसके सामने बात पेश करते हैं कि उसके पास फिर कोई जवाब बाकी नहीं होता। वो कहते हैं खाल इब्राहिम फइन्नल्लाह याती बिश्शम्स मिनल मशरिक, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मेरा रब तो वो है जो मशरिक से सूरज को निकालता है, फअति बिहा मिनल मगरिब, तू उसको मगरिब से निकाल कर दिखा। अल्लाह ताला फरमाता है फबुहितल लजी कफर, वो सजदर रह गया, वो कुफ्र के अंदर उसका मुंह बंद हो गया और वो कुछ बात नहीं कह सका था। ये जो स्टन कर देने वाला जवाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दिए थे कि इसके बाद कोई और जवाब उसके पास नहीं था। इस तरीके से आज दावती बयानियां, दावती नरेटिव तैयार करने की हम सबको ज़रूरत है। पूरे मीडिया के अंदर इस्लाम की बैशिंग होती है और हमारे पास उस तरीके से जवाब देने वाले जो ऐसा जवाब दें तो फुहित लजी कफर, जो कुफर में लोग हैं वो उनके मुंह बंद हो जाएं, उनके माउथ शट हो जाएं, उस तरीके से जवाब तैयार करने की वो सलाहियत आज हमको पैदा करने की ज़रूरत है। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत हमको सबक देती है कि आज के नौजवानों के अंदर ये सलाहियत पैदा होना चाहिए कि वो इतनी हिकमत के साथ और इतनी शुजात के साथ बात रखें सामने वाले के पास, उसको कबूल करने के अलावा और कोई चारा बाकी ना हो, इतनी सफाई के साथ, इतनी मोहब्बत के साथ ये मैसेज पेश करें कि लोग उसको कबूल करने में आसानी पाएं। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का डिबेट करने का तरीका था। आखिरी चीज़ जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिकमत अमली के अंदर हमको मिलती है वो दावती मराकिस का, दावत तौहीद के मराकिस का ख़याम था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबे की तामीर करते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन में मस्जिद की तामीर करते हैं। आप जहाँ पर भी सफ़र करते हैं आप के सिलसिले में आता है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मशरिक़ की तरफ देख, मगरिब की तरफ देख, शुमाल की तरफ देख, जुनूब की तरफ देख, ये सारी पूरी ज़मीन के अंदर अल्लाह ताला तेरी औलाद को फैलाएगा जो तेरे रास्ते पर चलेंगे। ये जो खुशखबरी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दी गई थी ये भी ऐलान था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम कितना हर मकाम पर जाकर इस्लाम की दावत का काम करते हैं। वो इराक़ से निकलते हैं, शाम जाते हैं, शाम से मिस्र जाते हैं, फ़लस्तीन के अंदर एक को छोड़ते हैं, यमन जाते हैं, फिर मक्का की तरफ आते हैं, जॉर्डन के अंदर अपने भतीजे को छोड़ते हैं, पूरे उस वक्त की दुनिया के अंदर फिरते हैं, फैलते हैं और दावत का काम करते हैं। जहाँ भी जाते हैं तौहीद का एक मरकज़ बनाते हैं, तौहीद का एक सब सेंटर बनाते हैं और उसका सेंटर मक्का के अंदर बनाते हैं। ये सेंटर्स कायम करना, एपी सेंटर्स क्रिएट करना, दावत के लिए लोगों को रुजू करने के लिए इदारे बनाना, टूल्स बनाना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत से हमको ये सबक मिलता है। आज की ये ज़रूरत हिंदुस्तान के अंदर ख़ास तौर से मुस्लिम नौजवानों से ये है कि ये दायाना किरदार, ये दावत की तैयारी और ये दावत की हिकमत अमली इख्तियार करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो उस वक्त दुनिया में अकेले थे, हम आज माइनॉरिटी में नहीं हैं। वो मैटर ही नहीं करता है जब हमारे सामने हमारा मकसद ज़िंदगी, हमारा मुस्लिम होने का, हमारे मिलत इब्राहिम का हिस्सा होने का मतलब है कि हम दावत का काम करें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, मिलत इब्राहिमी का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए, हमको हमारे नाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजरने और शहादत अलन्नास का काम करने की तौफीक, सलाहियत और ताकत अता फरमाए।